रे भरया कैनिया मसल गंगा घाट मखा रहा जोनी है मीटिंग भोलेनाथ मखा। रे भरया कैनिया मसल गंगा घाट मखा रहा जोनी है मीटिंग भोलेनाथ मखा। वो बादला के ऊपर है आसन तेरा जगह चोटी में पाई गे रोमान वो सम। वो बैठे हमारे महादेव। अरे नीलकंठ पहाड़ी यहाँ पे जाकर बैठा बोला तेरा छोड़ना नहीं पेंडा, ओ तेरा छोड़ना नहीं पेंडा आने लाग रे शाम, तेरा छोड़ना नहीं पेंडा आने लाग रे शाम।